હેલો બાળ દોસ્તો એડ્યુક ટેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ છ વિષય હિન્દી પાઠ આઠ રાજા કા હિસ્સા પાઠના અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોની આપણે સમજ મેળવીશું પાઠનો વિડીયો તમે વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં તથા વિડીયોના અંતે પણ નિહાળી શકશો તો ચાલો શીખીએ પાઠ આઠ રાજા કા હિસ્સા અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોની સમજ સ્પરથમ આપણે અભ્યાસના પ્રશ્નોની સમજ મેળવીએ પ્રશ્ન નંબર એક નિમ્નલિખિત સંવાદ કિસને કિસકો કહા ઓર ક્યો એટલે કે નીચેના સંવાદો કોને કોને કહ્યા અને શા માટે કહ્યા તે આપણે લખવાનું છે સવાલ નંબર એક ભલે આદમી તું યહ ક્યાં અત્યાચાર કર રહે હો ભલા કહી સ્ત્રી કો ભી હલસે જોતા જાતા હૈ તેના જવાબમાં આપણે લખીશું યહ વાક્ય રાજા ભોજને ને કિસાન સે કહા क्योंकि उसके हल में एक ही बैल था दूसरे बैल की जगह उसकी स्त्री हल खींच रही थी सवाल नंबर बे जो कहना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोक रहे हो जवाब तेनाली यह वाक्य किसान ने राजा भोज से कहा वह हल चलाना रोककर राजा से बात करना नहीं चाहता था सवाल नंबर त्र भले आदमी इस प्रकार तो तुम्हारी पत्नी थक जाएगी और थकावट की वजह से कोई दूसरा कार्य भी नहीं कर सकेगी वाक्य राजा भोज ने किसान से कहा क्योंकि उन्हें किसान की पत्नी पर दया आ गई जो हल में एक बैल के साथ जूती थी सवाल नंबर चार ये मोती तुम्हारे खेत में उगे है इन पर तुम्हारा हक है तेना जवाब मे लखीशु यह वाक्य राजा भोज ने किसान से कहा क्योंकि किसान के खेत में पैदा हुए मोतियों का स्वीकार करना उन्होंने उचित नहीं समझा सवाल नंबर पांच नहीं महाराज आप इन्हें राजकोष में जमा कर ले और गरीबों की भलाई के लिए काम में ले तेना जवाब मैं आपने लखीशु यह वाक्य किसान ने राजा भोज से कहा क्योंकि मोती राजा के परिश्रम से ही उसके खेत में उगे थे इसलिए उन मोतियों पर किसान का हक नहीं था હવે પ્રશ્ન નંબર બે પઢીએ ઓર ચર્ચા કીજીએ અહીં કેટલાક વાક્ય આપેલા છે જેમ કે લડકે વિદ્યાલય મેં ખેલ રહે છે આ છે તે સંયુક્તાક્ષર એટલે કે જોડિયા શબ્દ છે ય અહી પ્લસ ય એટલે કે દ અને ય ને જોડેલા છે તેથી વિદ્યાલય બને છે આવી રીતે જબ કોઈ આધા વર્ણ એક વર્ણ કે સાથ મિલતા હૈ तो उसे संयुक्त अक्षर कहते हैं। जैसे हमने देखे कि यहाँ दो उदाहरण दिए गए हैं। आपके पाठ्य पुस्तक में ऐसे दूसरे उदाहरण दिए गए हैं। वो आपको आपके मित्र के साथ चर्चा करना है और लिखना है हवे प्रश्न नंबर त्रन प्रश्नों के उत्तर दीजिए सवाल नंबर एक किसान खेती के लिए किन किन साधनों का उपयोग करते हैं चर्चा कीजिए जवाब में आपने लखीशु किसान खेती के लिए हल बैल ट्रैक्टर कुदाल फावड़ा हंसिया आदि साधनों का उपयोग करते हैं सवाल नंबर बे किसान खेती करके कौन कौन सी फसलें पैदा करते हैं तेना जवाब अपने लखीशु किसान खेती करके रबी और खरीफ की फसलें पैदा करते हैं। रबी की फसल में गेहूं जौ चना सरसों आदि का उत्पादन होता है जबकि खरीफ की फसल में ज्वार बाजरा दाले चावल गन्ना आदि की पैदावार होती है सवाल नंबर त्राण आपके गांव में आसपास में कौन सी फसलें ज्यादा पैदा होती है तेरा जवाब माँ आपने लखीशु मेरे गांव के आसपास में रबी की फसल ज्यादा होती है इस फसल में गेहूँ जौ चना और सरसों पैदा होते हैं आप आपके गांव के आसपास में कौन सी फसल पैदा होती है वो भी लिख सकते हैं। सवाल नंबर चार किसान हमें किस प्रकार उपयोगी है तेनालीराम जवाब में होने वाली खेती में है खेती करके वे तरह तरह के अनाज और सब्जियां पैदा करते हैं। किसान मूंगफली और गन्ने की फसलें भी उगाते हैं उनके द्वारा उत्पन्न अनाज सब्जियां आदि चीज बाजार में बिकने के लिए आती है सवाल नंबर पांच क्या आप किसान बनना चाहेंगे यदि हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों जवाब हाँ, मैं किसान बनना चाहूंगा किसान बनने से अनेक लाभ है गांव की हवा शुद्ध होती है पीने के लिए कुएं का नलकूप का शीतल जल मिलता है अपने खेत में पैदा की गई ताजी या खाने को मिलती है अनाज बाजार से खरीदना नहीं पड़ता अपनी पालतू गाय भैंस का ताजा दूध पीने को मिलता है अब तो गांव में विद्यालय और दवाखाने भी खुल गए हैं। गांव में बिजली भी आ गई है इसलिए अब गांव में पहले जैसी असुविधाएं नहीं है इन्हीं कारणों से मुझे किसान बनना पसंद है सवाल नंबर छ आप बैलगाड़ी में बैठकर घूमना चाहेंगे या मोटर गाड़ी में और क्यों तेना जवाब अपने लखीशु यो तो मोटर गाड़ी में घूमना मुझे पसंद है परंतु वर्तमान परिस्थितियों में मुझे बैलगाड़ी ही ज्यादा उचित लगती है पेट्रोल और डीजल की कीमतें लगातार बढ़ती जा रही है इनकी आपूर्ति पर भी ज्यादा भरोसा नहीं किया जा सकता आए दिन मोटर गाड़ियों की दुर्घटनाएं होती रहती हैं। बैलगाड़ी की यात्रा अधिक मजेदार सस्ती और सुरक्षित है अतः मैं बैलगाड़ी में बैठ घूमना चाहूंगा सवाल नंबर सात पशु हमारे मित्र है इस विषय पर चर्चा कीजिए तेना जवाब में अपने लखीशु अनिल सुनील साहिल और हर्षिल नाम के लड़के बगीचे में बैठे हैं। पशु हमारे मित्र है इस विषय में उनमें चर्चा हो रही है इस बार मैं गांव में गया तो पीने को गाय का ताज़ा दूध मिला वाह क्या स्वाद था उसका सुनील कहता है अरे मेरी दादी तो गांव से गाय का ताज़ा घी भेजती है हमारे घर में तो उसी का उपयोग होता है तब हर्षिल कहता है मेरे दादाजी भी गांव से भैंस के दूध का मावा भेजते हैं। उस मावे से हम अनेक प्रकार की मिठाइयाँ बनाते हैं तब साहिल बोलता है हमारे गांव में मेरे अंकल रहते हैं। उसके पास एक अच्छी नस्ल का घोड़ा है मैं गांव जाता हूँ तो जी भर घोड़े की सवारी करता हूँ अंकल ने एक कुत्ता भी पाला है उसने एक बार चोरों को भगा दिया था और घर में चोरी नहीं होने दी थी तब अनिल कहता है हमारे घर में बेलों की जोड़ी है दादाजी ने उनके नाम हीरा मोती रखे है दादाजी कहते हैं कि ये बेल तो हमारे सच्चे साथी है। तब कहता है सचमुच। गाय, भैंस, घोड़ा, बकरी, कुत्ता आदि पशु हमारे आ रीते तेरा मित्रों साथे चर्चा कर लखी सको हम अपने स्वाध्याय प्रश्नों की समझ मेवी प्रश्न नंबर एक प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक राजा भोज ने भ्रमण करते हुए क्या देखा तेना जवाब मे लखीशु राजा भोज भ्रमण करते हुए एक गांव के निकट पहुंचे वहां उन्होंने देखा कि एक खेत में एक किसान हल चला रहा है मगर उसके हल में बैल है दूसरे बैल के स्थान पर किसान की स्त्री हल खींच रही है सवाल नंबर बे राजा भोज ने किसान के पास जाकर क्या कहा तेना जवाब में अपने लखीशू राजा भोज ने किसान के पास जाकर कहा कि भले आदमी तुम यह क्या अत्याचार कर रहे हो भला कहीं स्त्री को भी हल में जोता जाता है सवाल नंबर त्राण किसान की पत्नी खेती के काम में क्यों मदद कर रही थी तेना जवाब में अपने लखीशु किसान के दो बैलों में से एक बैल मर गया था दूसरा बैल खरीदने के लिए किसान के पास धन नहीं था खेत की जुताई करना जरूरी था क्योंकि जुताई न होती तो बोवाई कैसे होती और बोवाई नहीं होती तो किसान को अन्न न मिलता किसान की इसी मजबूरी के कारण उसकी पत्नी बैल की तरह हल खींचकर खेती में मदद कर रही थी सवाल नंबर चार राजा भोज के दो बैल मिलने पर किसान की फसल में क्या फर्क हुआ तेना जवाब में अपने लखीशु किसान को राजा भोज के दो बैल मिलने पर खेत में हल चलाना आसान हो गया इसके कारण किसान के खेत में इस बार बहुत अच्छी फसल हुई लेकिन एक आश्चर्यजनक बात भी हुई खेत के जितने हिस्से में राजा भोज ने हल चलाया था उसमें मोती उगे थे बाकी के हिस्से में अच्छी किस्म के गेहूं उगे थे सवाल नंबर 5 किसान शर्मिंदा क्यों हो गया तेरा जवाब में आपने लिखिशु किसान को पता नहीं था कि अपने दो बेल देकर जिसने उसकी सहायता की है वह और कोई नहीं स्वयं राजा भोज है इसलिए जब महाराज ने किसान को अपना परिचय दिया तब वह शर्मिंदा हो गया सवाल नंबर छ किसान के क्या कहने पर राजा भोज ने मोती स्वीकार किए तेना जवाब अपने लखीशु किसान ने राजा भोज से कहा कि मेरे खेत में उगे मोती आपके ही परिश्रम का फल है इसलिए आप इनका स्वीकार कर ले अगर आप स्वयं नहीं स्वीकार करते तो इन्हें राजकोष में जमा कर दीजिए और गरीबों की भलाई में इनका उपयोग कीजिए राजा भोज को किसान का यह सुझाव पसंद आया इसलिए उन्होंने किसान की प्रार्थना पर मोतियों का स्वीकार किया सवाल नंबर सात राजा भोज किसान से क्यों प्रभावित हुए तेना जवाब मे लखीशु किसान के पास एक ही बैल था इसलिए हल में दूसरे बेल की जगह अपने पत्नी को जोत वह हल चला रहा था राजा भोज चाहते थे कि किसान थोड़ी देर के लिए हल चलाना बंद करके उनकी बात सुने तब किसान ने कहा कि उनकी बात सुनने के लिए वह अपना काम नहीं रोक सकता यदि वे कुछ कहना चाहते हैं तो उसके साथ चलते चलते कहे अपने काम के प्रति किसान की यह लगन देखकर राजा भोज उससे बहुत प्रभावित हुए हवे प्रश्न नंबर राजा भोज के बारे में वाक्य धारा नगरी के राजा थे वे विद्या प्रेमी थे विद्वानों और गुणीजनों का वे सम्मान करते थे वे बड़े प्रजावत्सल थे प्रजा की कठिनाइयों को जानने के लिए वे अपने राज्य में घूमते रहते थे और उन्हें दूर करने का प्रयत्न करते थे उनकी प्रजा भी उनका बहुत सम्मान करती थी राजा भोज के बारे में अनेक कथाएं प्रचलित है हवे प्रश्न नंबर त्रण सही जोड़े मिलाइए अही मुहावरे अने तेना अर्थ आपेला छे ते अपने योग्य मुहावरा ने तेना अर्थ साथे जोड़वाना छे आंख खुलना तेनो अर्थ थशे सही बात का ज्ञान होना બે આંખ લગરા તેનો અર્થ થશે એકદમ સે સો જાના ત્રણ આંખ ચુરાના તેનો અર્થ થશે સહી વાત સે તલ જાના ચાર આંખ દિખાના તેનો અર્થ થશે ક્રોધ કરના પાંચ આંખો કા તારા હોના તેનો અર્થ થશે બહુ પ્રિય વ્યક્તિ હોના છ આંખો મે ચમક આના તેનો અર્થ થશે પ્રસન્ન હોના આ રીતે આપણે યોગ્ય મહાવરાને તેના અર્થ સાથે જોડીશું પ્રશ્ન નંબર ચાર ઉપરયુક્ત મહાવરો કા વાક્ય પ્રયોગ કીજીએ પ્રશ્ન નંબર ત્રણ માં આપણે જે મુહાવરે જોયા તેના વાક્યમાં પ્રયોગ કરવાના છે એક આંખ ખુલના તેનો વાક્ય પ્રયોગ કરીશું વ્યવસાય મેં નુકસાન હોતે શેઠજી કી આંખ ખુલ ગઈ બે આંખ લગ્ન બિસ્તર પર લેટતે મેરી આંખ લગ ગઈ ત્રણ આંખ ચુરાણા कुछ कारण जरूर है इसीलिए वह मुझसे आंख चुरा रहा है चार आंख दिखाना जरा सी गलती होने पर ही आप मुझे आंखें दिखाने लगे। पांच आँखों का तारा होना हृदय अपने माता पिता की आँखों का तारा है छ आँखों में चमक आना प्रिय मित्र को देखते ही साहिल की आंखों में चमक आ गई आ रीते अपने मुहावरा नो वाक्य प्रयोग कर

આપણે વાક્યમાં પ્રયોગ કરીશું હવે પ્રશ્ન નંબર છ નીચે દીએ ગયે ચિત્ર કા વર્ણન કીજીએ ઓર લીખીએ તમારા પુસ્તકમાં એક ચિત્ર આપેલું છે તે ચિત્રને આધારે આપણે વર્ણન કરવાનું છે इस चित्र में एक समृद्ध गांव का दृश्य है गांव में कुछ पक्के मकान और कुछ साधारण घर है गांव में एक मंदिर है उसके शिखर पर ध्वजा फहर रही है गांव के बाहर एक पक्का कुआ है कुएं से कुछ दूर एक बैल खड़ा है गांव में जाने का रास्ता साफ सुथरा है एक लड़का और एक लड़की गांव में जा रहे हैं। चित्र में एक और गांव से लगे हुए खेत है एक खेत में तैयार फसल दिखाई दे रही है पौधों पर बालिया है खेत में बैठे हुए व्यक्ति के हाथ में हसिया है खेत में धान के पौधे है खेतों के आसपास पेड़ लगे हुए हैं। इस प्रकार चित्र में दिखाया गया गांव सचमुच सुंदर है आ रीते तमें चित्र ने आधार वाक्यो लखशो तमें बीजा वाक्यों पण तारी जाते लखी सको छो પ્રશ્ન નંબર સાત અ નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ કાપની માતૃભાષા એ રથ રોજ ભલાવો અત્યાચાર કરી રહ્યો છે અરે ક્યાંય સ્ત્રીને શું હળમાં જોતરાતી હશે આ રીતે આપણે ગુજરાતી કરીશું પ્રશ્ન નંબર સાત ઉનકો મેશ કે ક્રમ મેં લીખીએ અહીં ટોપલીમાં શબ્દકાળ આપેલા છે તેને આપણે શબ્દકોષ ક્રમમાં લખવાના છે તેના જવાબમાં આપણે લખીએ કિસાન ખેત પ્રજા પ્રસન્ન ફસલ બેલ રાજા સ્ત્રી આ રીતે આપણે શબ્દ ક્રમમાં ગોઠવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ પાંચ છ સાત અને આઠ ના ગુજરાતી તથા હિન્દી વિષયના તમામ પાઠના અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના સમજના વિડીયો આપણી ચેનલ પરથી મળી રહેશે થેન્ક યુ દોસ્તો એડ્યુકેક ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એડ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરી લો આભાર દોસ્તો